नमस्कार दोस्तों, मैं संजय खंडागले। आज मैंने डेनफोर्स का 15 एचपी का ड्राइव रिपेयर किया है। आज हम इसका ट्रायल लेके देखेंगे ये ओके हुआ या नहीं हुआ। तो ये हमने इसका पावर ऑन किया, ठीक। तो दोस्तों ड्राइव एकदम ओके है। और भी अगर आपकी कोई ड्राइव में प्रॉब्लम आए आप तुरंत हमको कॉल कर सकते हो। थैंक यू।